जिन लोगों को भी बहुत ज़्यादा स्नीजिंग हो रही है या फिर उनका नोज ब्लॉक्ड है, तो सिर्फ इस पॉइंट को आप प्रेस करिए। जो आपके नॉस्ट्रिल्स हैं उनके जस्ट दोनों साइड में ये पॉइंट है, इसको आप प्रेस रिलीज प्रेस रिलीज प्रेस रिलीज करते जाइए, या फिर आप इसको कंटिन्यूअसली 1 मिनट तक प्रेशर दीजिए इस पॉइंट पर। दिखेगा कि जो आपकी ब्लॉक नोज है उसमें भी आपको रिलीफ मिलेगा, और स्नीजिंग अगर हो रही है आपको, वो भी होनी आपको बंद हो जाएगी। ऐसा कम से कम आपको 2 से 3 बार करना है एक दिन में, और आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा इससे। थैंक यू सो मच।